इस टाइम बई आपां ब्यास दरिया के उपर दी लंघ रहे हैं। पानी है बई जो कि बहुत ज़्यादा आ चुका है ब्यास दरिया दे विच। इस पानी ने बई बहुत ही कुछ खत्म कर दिता है ते बहुत ही कुछ करना है। ते बई स्पीड है जो पानी दी वो बहुत ही ज़्यादा तेज़ है। जिथों जिथों दी बई पानी लंघ रहा है बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो रहा है ते सब कुछ रोड़ के लेके जा रहा है। बई नेड़े नेड़े की बई दूर दूर तक फासलों का बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। ਤੇ ਲੋੜ ਹੈ ਬਈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਖੜਨ ਦੀ ਤੇ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਬਈ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਬਈ ਜਰੂਰ ਸਪੋਰਟ ਕਰੋ। ਮਿਲਦੇ ਆਂ ਬਈ ਆਪਾਂ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਧੰਨਵਾਦ।